निश्मा और बात करने वाला तोता। एक समय की बात है, हरे भरे पहाड़ों से घिरे एक शांत गांव में निश्मा नाम की एक सुंदर छोटी लड़की रहती थी। उसके चमकदार काले बाल, चमकती आंखें थीं और एक दिल भरा हुआ था दयालुता की। गांव में हर कोई उसे उसके मधुर स्वभाव के कारण प्यार करता था, लेकिन निश्मा अक्सर अकेला महसूस करती थी, क्योंकि उसके कोई भाई बहन नहीं थे और उसके अधिकांश दोस्त दूर रहते थे। एक धूप वाली सुबह, पास में टहलते हुए जंगल में, निश्मा ने एक झाड़ी से एक हल्की चीख सुनी। उत्सुक होकर उसने धीरे से शाखाओं को हिलाया और एक घायल पंख वाला एक रंगीन तोता पाया। निश्मा ने सावधानी से पक्षी को घर ले गई और एक आरामदायक बनाया। उसके लिए एक छोटी सी टोकरी में बिस्तर बनाया। उसने उसका नाम मिट्ठू रखा। हर दिन निश्मा मिट्ठू को फल और बीज खिलाती थी, उससे बातें करती थी और मीठे गीत गाती थी। धीरे धीरे मिट्ठू का पंख ठीक हो गया। उसे आश्चर्य हुआ। एक दिन मिट्ठू बोला कि धन्यवाद निश्मा। वह चौंक गई और खुश हुई। मिट्ठू एक बात करने वाला तोता निकला, जो चुटकुलों, कहानियों और चालाक चालों से भरा हुआ था। वे सबसे अच्छे दोस्त बन गए। निश्मा फिर कभी अकेली नहीं रही। वे एक साथ खेलते थे, नाचते थे और एक दूसरे से सीखते भी थे। निश्मा ने मिट्ठू को कविताएं सिखाईं और मिट्ठू ने उसे पक्षी भाषा में सीटी बजाना सिखाया। एक दिन खबर फैली कि एक लालची पक्षी पकड़ने वाला आया था गांव तक। निश्मा डर गई और उसने मिट्ठू को अपने कमरे में छिपा दिया। लेकिन उस रात पकड़ने वाले ने उसका घर ढूंढ लिया और मिट्ठू को चुराने की कोशिश की। मिट्ठू चतुर होने के कारण तुरंत चिल्लाई, चोर चोर, इतनी जोर से कि पड़ोसी जाग गए। ग्रामीण दौड़ते हुए आए और चोर को पकड़ लिया। अगली सुबह सभी ने मिट्ठू और निश्मा की बहादुरी की प्रशंसा की। ग्राम प्रधान ने घोषणा की कि कोई भी पक्षी या जानवर गांव में फिर से नुकसान न हो। समय बीत गया और मिट्ठू का पंख मजबूत हो गया। वह उड़ने के लिए तैयार था। निश्मा दुखी थी, लेकिन मुस्कुराई और कहा, अब तुम मुक्त हो। मिट्ठू आकाश में ऊंचा उड़ा, ऊपर चक्कर लगाया और वापस आकर उसकी कंधे पर बैठ गया। मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, उसने कहा। तुम मेरा परिवार हो। उस दिन से निश्मा और मिट्ठू खुशी से एक साथ रहने लगे। बच्चों को दयालुता, साहस और के बारे में सिखाते थे। मित्रता की सुंदरता, नैतिक, सच्ची दोस्ती हमेशा बनी रहती है, चाहे कुछ भी हो।